हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक इन अनदर व्लॉग। यार उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। यार आज का सीन ऐसे है कि आज हम जाएंगे कॉलेज के बोनफायर पे। तो अभी हमें आके ज्वाइन किया है मौज़म भाई ने, आके अभी हमें ज्वाइन किया। अभी मौलवी भाई घर से निकलेंगे, मौलवी को लेके अब हम सीधा जाएंगे बाईपास कैंपस ही करा के। तो वहाँ जाके अब करेंगे बोनफायर कॉलेज का। तो अब हाफिज़ भाई घर से निकल आए। ये हमारे मौलवी भाई घर से अब निकले हैं। अब चलते हैं इकरा कॉलेज की वाली साइड पे। ये हमारे मौलवी भाई हैं, ये हैं जी बिलाल भाई, ये है हमारे हनान भाई। बच्चा सोना है। बात तो सही है। दौड़ना तो पड़ता है। ये भी हमें आके ज्वाइन किया अहमद भाई ने। तो अब हम जा रहे हैं जी उस्मान भाई को लेने के लिए। अब आपको उस्मान भाई से मिलवाते हैं। ये भी उस्मान भाई घर से निकल के आ गए हैं। उस्मान भाई को फुल प्रोटोकॉल दिया जा रहा है लाइट के साथ कि भाई आप लोग में अभी जा रहे हैं भाई कॉलेज की तरफ। आ गए हैं भाई अभी हम इकरा बाईपास कैंपस पे। ठीक है, ये हमारे साथ है मौज़म भाई, ये अंकल बैठे हुए हैं। ये हमारे कॉलेज के पीटी साहब हैं। ये आ गया, बाकी सारे दोस्त अब इकट्ठे हो गए। अभी अंदर भी काफ़ी दोस्त बैठे हुए हैं हमारे। ठीक है, तो अभी अंदर जाते देखते हैं कि कैसा सिस्टम किया है डेकोरेशन का। ये मौलवी मेरे व्लॉग से का हुआ है कब का। ये भाई भी हम एंटर हो गए। ठीक है, बोनफायर पे ये सारा सिस्टम है। बैठने के लिए सिटिंग एरिया है, साथ इन्होंने डिफरेंट आइटम्स रखे हुए हैं खाने के लिए। ठीक है, बारबेक्यू का सिस्टम है, साथ पराठे वगैरह एंड मैनी मोर। ये उसामा राफे साहब। सबने इधर आके पिक स्टार्ट हो गई है। ये भाई DSLR के साथ शुरू है। ये हमारे माछन जी बैठे हैं, व्हाट्सअप बट फ्रेंड। ये बग्गा भाई, उमर भाई और उमर का भाई है ताहा चौधरी, हीरो राजपूत, फैसल भाई। बच्चे की स्नोज पे हाथ आ गई है इसकी भाई की। पांडा बसरा शायर साहब हमारे। कंट्रोल कंट्रोल। इधर भाई साहब अब हो गई है जी परफॉर्मेंस स्टार्ट हो गई है यार कि अब देखते हैं भाई कौन गाना गा रहा है और कौन भाई साहब डांस करते हैं। अब आपको मैं सारी आगे आगे क्लिप्स दिखाता जाता हूँ। आखिरकार मौलवी मेरे हाथ चढ़ गया। मौलवी और उस्मान भाई दोनों को मैंने स्नो स्प्रे से नहला दिया। भाई साहब कोई बिल ही नहीं रहा था, हाथ चढ़ ही नहीं रहा था। फाइनली ये चढ़े। ये तौफीक भाई खड़े देख रहे हैं, मुस्कुरा रहे। बच्चे तू बच के, कोई नहीं, नेक्स्ट टाइम सही। चिप्स है, पराठाज, इधर एक बारी चाय शाय। मौज़म ने लिया है जी एक बर्गर। बर्गर का जायका तकरीबन ठीक था, बस गुजारे लायक। अभी लगता है जी भाई कवाली का सीन भी है। ये बैठे तो है उस्ताद जी, तो इनका नाम मुझे नहीं पता यार कि जो भी इनका नाम है। अब देखते हैं इनकी आवाज़ में दम है या नहीं। बंदे को ऐसा करना चाहिए कि बंदा स्नैप बना ले, नीचे बैठ जाए। और भाई ये भाई ने ऐसे बैग उठाया हुआ है जैसे करोड़ों रुपए बैग में छुपा के रखे हुए थे भाई। ये किराए में उठाया हुआ हनान भाई के। भाई सब बच्चों को जी स्टेज के इर्द गिर्द बिठा दिए गए कि भाई डांस और लगा शुरू। वैसे बच्चे ऐसे बैठे जैसे फ्री का लंगर बांटने लगे हैं ना, बड़े एक्साइटेड होकर बैठे हुए जैसे सारे। अच्छा भाई डांस करने लगे। डांस का यकीन करें मुझे इसका एक भी स्टेप समझ नहीं है। कभी सजे जा रहे हैं, कभी खब्बे जा रहे, बस हाथ सीधे खब्बे, पता नहीं क्या कर रहा है यार ये बंदा। समझ नहीं मुझे कुछ भी लगे इसके डांस की। बच्चे खराब नहीं होते, बच्चियां खराब करती है। बदनसीबी का मैं कायल तो नहीं हूँ, लेकिन बदनसीबी का मैं कायल तो नहीं हूँ, लेकिन मैंने बरसात में जलते हुए घर देखे हैं। इतनी खुशियाँ मिले तुझे, इतनी खुशियाँ मिले तुझे, जितना तूने चाहा लाहौर दा पवा दो की बजाय बनाई है एक कप, दो की बजाय बनाई है एक कप। अफसोस है आज तू भी एहसान फरामोश हो गया। बनाई थी चाय, पसंद था उसको कावा, लाहौर दा पवा
अब आपको आंख मारने के लिए गाना लड़की आंख मारे और डांस करेंगे फैजान, और हम दावत देते हैं फैजान को आए और लड़की को आंख मारे। भाई इस भाई का डांस फिर भी उस वाले डांस से अच्छा है कि इसके डांस के स्टेप समझ भी आ रहे हैं, सही मूवमेंट इसकी हो रही है यार। यकीन करें इस बंदे के डांस की भी मुझे कोई समझ नहीं, कि ये तो ऐसे सारे गामा पादा जो कर रहा है ये समझ ही नहीं, कभी सज्जे ये भी कभी खब्बे। एनीवे छोड़े इसको। नहीं, नारे तो बड़े अच्छे लगाते हो, इन दो हाथों से तालियां भी बजा लो, दूसरी दफा आ रहा है वो। ये भाई दोबारा डांस करने के लिए आगे है, तो ये वैसे मेरा बहुत अच्छा दोस्त है। तो भाई ये अभी इस वक्त कर रहे हैं जी दिलबर गाने पे डांस। यकीन करें इसके स्टेप है वैसे आप खुद बताए हैं। खुदा है तू पूजा मैं पूजा, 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 तलब ही तलब तेरे गुण और ये लब, मैं तलब ही तलब, तू अता ही अता, तू खुदा मैं खुदा, तू खुदा मैं खुदा, तू खुदा मैं खुदा, तू खुदा मैं खुदा। भाई मजा आया के दिल लगी की लगी भी तुझे दिल लगी ना लगे, तू रोज रोया करे उठ के चांद रातों में, खुदा करे तेरा मेरे बगैर जीना लगे। कि मेरा तेरे बगैर। उस्ताद जी को जाके बताओ यार, उसके जो चेले ने पता नहीं क्या बोल दिए। उस्ताद कह रहे हैं कि तेरा मेरे बगैर जीरा लगे, तो पल्ला जो उसका चेला है वो कह रहे जी मेरा तेरे बगैर जीरा लगे। वाह जी वाह यार, मेरा तो काम है यूट्यूबर हूँ, तो गलतियाँ निकालना तो मेरा काम है, आपके सामने है। कोई बात नहीं। जीना लगे। मैं एक शेर पेश कर रहा हूँ, माशाल्लाह सब बैठे हुए हैं, आपने क्लैप करनी है जब शेर पूरा सुन लेना है। जोड़ लगते गए फसाने में, राज खुलते गए छुपाने में, रूठने का सबब तो तुम जानो, हम तो मसरूफ थे मनाने का सबब तो तुम जानो, हम मसरूफ थे मनाने में। ये जितने भी स्टूडेंट बैठे हुए उनके लिए, तुम समंदर की बात करते हो, तुम समंदर की बात करते हो, लोग आंखों में डूब जाते, लोग बैठे हैं हश्र में नामा अमाल लिए, तेरे आशिक तेरी तस्वीर लिए बैठे। तेरे आशिक तेरी तस्वीर लिए बैठे हैं। दिल लगी वो याद पड़ेगी, मोहब्बत की राह मेरा कर तुझे तुम्हें दिल। इधर आपके भाई को पता नहीं क्या हो जाता है, आपका भाई मौजम से और खुद अपनी जेब से थोड़े बहुत 10-10 वाले नोट निकालता है, और भाई का उस्ताद जी की आवाज़ मज़े की थी तो उनका सदका उतार के पैसे लुटाता है। इधर हमारे हीरो भाई फुल टुन हो के भाई डांस कर रहे होते हैं, उस्ताद जी की आवाज़ में। ये देखे भाई हीरो भाई फुल माहौल में है, तो उसको देखा देखी शबाज भाई का टोला भी उठ के आ जाता है। ये देखे जी शबाज भाई आ चुके हैं,
साथ अपने टोले को भी लिया है जी। आओ भाई हीरो का थोड़ा साथ दे हम भी। दिल को तोड़ दिया हमने धड़कन धड़कन तेरे दिल से दिल को तोड़ दिया आंखों में आंखें भर भर के तुझे बिस्त बना के छोड़ दिया आंखों में यार इधर मौलवी मेरे से नाराज हो गया, मैंने उसके ऊपर बोतल उड़ा के फेंक दी है। मौलवी भाई इधर देखो यार। ऐसे ही मैंने मोबाइल पकड़े। ये शज़ेब भाई है यार, ये मेरे क्लास फेलो है, मेरे क्लासमेट है यार। तो अभी हम दोनों मिलकर ढूंढ रहे हैं उसको मौजम भाई को, जो मिल जाए हमें। कहाँ है भाई? अभी स्टेज पे हो रहा है जी सराइकी झूमर। मुझे आज पता चला है भाई कि सराइकी झूमर और जो बलोची झूमर होता है वो अलग-अलग होता है। तो भाई ये वाला कॉन्फिडेंस लेवल चाहिए, ये वाले सर चाहिए हमें। ऐसा कॉन्फिडेंस लेवल है किसी में? प्राउड करते हैं भाई, इकरा कॉलेज के स्टूडेंट है। चेक करे कॉन्फिडेंस लेवल यार सर का, खुद आके भाई स्टेज पे। अब भाई स्टेज पे चल रहा है जी ये दूसरा झूमर। आई थिंक ये बलोची झूमर है। अब भाई सारे बच्चे स्टेज से उतर गए और बस सब ने कह दिया कि जो जो ज्वाइन करना चाहते हैं आज झूमर में। बस अब ये सारा टोला मिल के झूमर कर रहे हैं। सब निकल रहे हैं यार, काफ़ी ज़्यादा टाइम हो गया। ठीक है, झूमर आगे, झूमर हमें आते नहीं, आपको पता है। तो जा रहे हैं। अभी मैं जा ही रहा था तो भाई मेरी नज़र ही मेरे दो दोस्तों में पड़ी, उमर जट और आला उमर। देखे ये भी मस्जिद में बैठे हुए हैं, कंघी करके स्कूल से साथ मोबाइल लगा के फ़िल्म देख रहे हैं बैठ के ये। ठीक है, तो अभी इनसे मिलते हैं, फिर अब निकलते हैं अपने घर की तरफ। आज के व्लॉग में इतने यार। अब आपको हम मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में। दुआओं में याद रखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक भी कर दीजिएगा।